हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल मैथ मास्टर 1 मिलियन में स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये असम राइफल्स में टेक्निकल और जो आपका ट्रेड्समैन के लिए जो वैकेंसियाँ निकाला गया था, 17 पोस्टों पर जो वैकेंसियाँ निकाला गया था उसका जो है एग्ज़ाम डेट जो है आ गया। तो चलिए इसके बारे में सारा कुछ A to Z कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि इसका अप्लाई जो हुआ था आपका 17 फरवरी से स्टार्ट हुआ था। इसका टोटल पोस्ट जो है 617 पोस्टों पर इसमें वैकेंसियाँ निकाला गया था। ठीक है, इसका एग्ज़ाम डेट जो है आप 20 मई से स्टार्ट हो जाएगा। और मज़े की ये है दोस्तों कि इसमें जो है आपका रिटेन एग्ज़ाम, फिज़िकल टेस्ट और रिटेन टेस्ट जो एग्ज़ाम होने वाला सारा कुछ आपको एक या 2 दिन में कंप्लीट होने वाला। आपका फर्स्ट डे जो है आपका रिटेन एग्ज़ाम होगा, उसके बाद दूसरे दिन जो है इसका रिज़ल्ट आपको डिक्लेयर कर दिया जाएगा। रिज़ल्ट डिक्लेयर करने के बाद आपको फिज़िकल टेस्ट लिया जाएगा। तो इसको चलिए जानते हैं। सबसे पहले जो है आपका PST हो रिटेन एग्ज़ाम के बाद क्या होगा, आपको एक साथ एग्ज़ाम के बाद क्या होगा, आपका फिज़िकल टेस्ट होगा और फिज़िकल इफ़िशियंसी दोनों टेस्ट होने वाले। और इसका जो एग्ज़ाम होगा आपका नागालैंड होगा, असम होगा और मेघालय में होगा। ठीक है, इस बात को याद रखें। मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से दिखा देता हूँ कि आपका जो है नागालैंड में कहाँ पर एग्ज़ाम होगा। ठीक है, नागालैंड, असम और मेघालय में। यह प्रक्रिया जो है दोस्तों आपको 20 से 30 दिन में आपको फाइनल कर दिया जाएगा। ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जारी कर दिया गया, लिखा हुआ है बात को। आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट जो है आप www.assamrifles.government.in पर आप जा सकते हैं। ठीक है, आप इसको चेक यहाँ से भी कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि दोस्तों रिटेन एग्ज़ाम तो हो जाएगा, मान लिया। उसके बाद जो है आपको सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स भी लेकर जाना होगा। ठीक है, और जो है डॉक्यूमेंट्स में हम आपको क्या क्या लेकर जाना होगा उसके बारे में जान लीजिए। तो आपको एजुकेशनल मार्कशीट होना चाहिए, आप 10th या 12th जो भी हो, आपका सारा कुछ डॉक्यूमेंट्स जो है आपका लेकर जाना होगा। मार्कशीट 10th हो 12th हो। ठीक है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट, इनकम सर्टिफिकेट जो होना चाहिए आपको सब लेटेस्ट होना चाहिए। ठीक है, यानी कि अपडेटेड होना चाहिए। कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, लेटेस्ट होना चाहिए। फ़ोटो आपको लगेगा आपका 10 पीस, कम से कम जो है आपका 10 फ़ोटो रखना होगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कहा गया है। ठीक है, ID प्रूफ होना चाहिए। ID प्रूफ में आपको या तो आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर आई कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस भी आपके पास होना चाहिए। ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो कोई बात नहीं, आधार कार्ड, पैन कार्ड, वोटर आई कार्ड तो ज़रूर होगा। ठीक है, तो आप लेते जाइएगा। उसके अलावा जो है आपका जो डिग्री जो होगा आपका ITI का आपको होगा, हो सकता है, क्योंकि ऐसा भी वैकेंसी जो निकली है टेक्निकल और ट्रेड्समैन के लिए, उसमें तो आपको कहीं ना कहीं ITI भी मांगा गया होगा। कुछ पोस्ट के लिए शॉर्ट हैंड भी मांगा गया था, डिप्लोमा भी होगा, आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है और टाइपिंग के लिए भी मांगा गया होगा। ठीक है, तो ये सब आपको जो है आपको सर्टिफिकेट ले लेना है आपके। ठीक है, डॉक्यूमेंट्स आपको हो जाएगा वहाँ पर। जो रिटेन एग्ज़ाम होगा, रिटेन के बाद फिजिकल हो जाएगा, फिजिकल के बाद आपको 1-2 दिन में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, उसके बाद आपको मेडिकल चेक किया जाएगा। मेडिकल में दोस्तों मेडिकल भी होगा आपका। ठीक है, याद रखिएगा, मेडिकल 1-2 दिन में हो सकता है। अगर किसी स्टूडेंट का मेडिकल किसी कारण की वजह से कुछ गलतियां हो जाती है तो उसमें आपको फिर से आपको री मेडिकल की व्यवस्था किया गया है, यानी कि आपको मेडिकल के लिए दोबारा चांस दिया जाएगा। ठीक है, तो आप इस बात को ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि मेडिकल होगा और री मेडिकल भी होगा। उसके बाद जो आपको फाइनल मेरिट लिस्ट जो है आपको तैयार कर दिया जाएगा। और ये याद रखिएगा कि 20 मई को ये सब होने वाला है। रिटेन एग्ज़ाम भी होगा, फिजिकल भी होगा। ठीक है, तो इस बात को ध्यान दीजिएगा। हो सकता है जिस दिन रिटेन हो उसके 1 दिन के बाद आपको फिजिकल करा दिया जाएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी आपको चेकअप के लिए कर दिया जाएगा। जैसे आप तैयारी भी कीजिए इसका रिटेन एग्ज़ाम का। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाले किसी भी जॉब का वैकेंसी का नोटिफिकेशन जो है आप तक सबसे पहले पहुँच सके।